सब्सक्राइब कीजिए इंडियन टेलरिंग को और घंटी पे दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल इंडियन टेलरिंग में। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा बेबी फ्रॉकदार सूट कटिंग। तो दोस्तों, ये हमारे पास कपड़ा है और मैं बता दूं, जिसका ये हम कटिंग कर रहे हैं बेबी का, तो उनकी जो 25 जो है लंबाई है और जो उनका जो 10 टॉप है और 22 उनके चेस्ट है बेबी की, तो इस तरीके से हमको काटना है। इस तरीके से आपको पहले कपड़े को ये फोल्ड कर लेना है और ये भी इस तरीके से, और ये निशान लगा लेना है आपको। एक बार मैं आपको फिर बता देता हूँ, आपको ये इस तरीके से, इस तरीके से और ये भी फोल्ड करना है और ये निशान लगा लेना है आपको। और इधर से आप नाप लें 15 इंच, और फिर आप इस तरीके से आपने जो निशान लगाया है उधर से इसको काट लें। और ये कपड़ा आपको बराबर ही रखना है, नीचे का है ये घेर है ये आपका नीचे का, तो इसको आपको बराबर ही रखना है और इसको इस तरीके से आपको ये शेप देना है। अब आपको काटना है ऊपर का टॉप, तो आपको कपड़े को इस तरीके से ये फोल्ड कर लेना है और जो नाप है वो आपको लेना है 14 इंच, जिससे कि आप इसमें गुंजाइश दे सकें, और इसको अलग कर लें, काट लें इस तरीके से। तो ये हमने इस तरीके से इसको डबल किया है और इसको एक और बार इस तरीके से ही डबल करेंगे फोल्ड। और इधर आपको नाप लेना है 11 इंच लेना है आपको टॉप का, और इस तरीके से आपको ये निशान लगाना है, शेप देना है आपको। और काट लें जैसे आपने निशान लगाया है उसी तरीके से। और आपको ये कॉलर वाला बनाना है, तो इधर आप इसका जो नाप लेंगे बोलेंगे 5.5 इंच, और इस तरीके से आप निशान लगा लें, इसमें शेप दे लें, और 5 इंच आपको इसकी बाजू की जो है कटिंग काटनी है आपको, और इस तरीके से शेप देकर इसको काट लें। तो ये हमारी बाजू की कटिंग हो गई है और ये हमारे ऊपर का टॉप कॉलर बनाएंगे, इसमें गला काटेंगे अब। तो इस तरीके से आपको ये काट लेना है। और बाद में आप इसमें इस तरीके से कॉलर लगाएं, और आप इसमें हेडल वाला लगा सकते हैं जो कॉलर चलता था, और इस तरीके से आपको ये कपड़ा काट लेना है।
और ये इसमें हम कॉलर लगाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी, बेबी सूट फ्रॉक वाली कटिंग। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।